आपके पास वन टच नहीं है तो सादी मशीन से आप कैसे वन टच का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपके पास स्पिनर होना चाहिए। जो सादी मशीन है उसमें एक ये फ़ायदा होता है कि आप कपड़े निकाल कर और उनके कॉलर इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ शर्ट्स वगैरह के ही कॉलर गंदे होते हैं, बाकी सारे कपड़ों को हमें इस तरीके से करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मैं ऐसे कपड़े जो हैं निकाल लेती हूँ, जिनकी शर्ट्स गंदी होती हैं उनकी शर्ट्स के साथ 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 कॉलर साफ़ करती हूँ। और उसके बाद आपने क्या करना है काम, वही सबसे इम्पोर्टेंट है, वही काम एज़ अ वन टच आपका इस्तेमाल होगा। आपने सारे के सारे कपड़े जो हैं बग़ैर उनसे झाग निकाले, ठीक है, बस उनको एक दफ़ा देख लेगा कि किसी कपड़े को ऊपर से ब्रश मारने की ज़रूरत तो नहीं है। तो फिर आपने सारे के सारे कपड़े डायरेक्ट ही स्पिनर में डाल देने हैं और आपने स्पिन इसको कर देना है, ठीक है। तो जितनी भी इसके अंदर झाग होगी वो निकल जाएगी, ठीक है जी। तो मेरे पास जो है फ़िलहाल सुपर एशिया का मॉडल है, और ये जो जगह आपको नज़र आ रही है इसके ऊपर आप लोग पाइप भी लगा सकते हैं पानी के लिए, और ये थ्रू आउट यहाँ से पानी अंदर जाता रहेगा और स्पिन होता रहेगा। और इसका जो नीचे पाइप होगा उससे आपको नज़र आता रहेगा कि सर्फ़ जो है वो सारा निकल चुका है। जब सादा पानी साफ़ पानी आने लग जाएगा तो आपको पता चल जाएगा सर्फ़ सारा निकल चुका है। मैंने इस पे पाइप नहीं लगाया हुआ, तो मैं ऐसे करती हूँ कि फ़र्स्ट टाइम तो इसमें से सारा झाग में निकाल लेती हूँ और सेकंड टाइम इसी के खोल के इसके ऊपर मैं पानी डाल देती हूँ। जी, आप लोग देख सकते हैं कि बिल्कुल पानी जो है वो साफ़ आने लग गया था। सिर्फ 2 दफ़ा ही मैंने स्पिन किया है। उसके बाद आप जो हैं इसके अंदर बेशक कपड़ों में पानी डाल के चेक कर लें, उसके अंदर मैं कम्फर्ट डाल देती हूँ। उसके बाद फिर से मैं सारे कपड़ों को स्पिन कर देती हूँ। मेरे बच्चे बहुत छोटे हैं तो मैं बैठ के कपड़े जो हैं उस तरीके से नहीं धो सकती कि बस अब इनमें से झाग निकालो फिर 4-5 पानियों में से निकालो। तो ये आसान तरीका है। अगर आपके बच्चे बहुत ज़्यादा छोटे हैं या आप इतने बुज़ुर्ग हो चुके हैं कि आप इन मशीनों में उस तरीके से हैवी कपड़े नहीं धो सकते, जैसे हम सर्दियों में भी कोट वगैरह यूज़ करते हैं, वो चीज़ों के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ईज़ी है। मैं सर्दी गर्मी ही ऐसे कपड़े धोती हूँ और सर्फ़ बहुत आसानी से निकल जाता है। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, और मेरी आप लोगों को अच्छी लगे वीडियोज़ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक किया करें, कमेंट्स किया करें, ये आपकी तरफ से अप्रिसिएशन होता है हम लोगों के लिए। वही काम जो हम वन टच में करते हैं तो सर्फ़ भी बहुत ज़्यादा लगता है, बिजली भी बहुत ज़्यादा लगती है और कपड़े भी सही से साफ़ नहीं होते, क्योंकि वन टच तब तक नहीं रुकता जब तक कपड़े स्पिन करके बाहर ना दे दे।